जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। आज का जो टॉपिक है ये है कि रात को सुनाई देने वाली कुछ ऐसी आवाज़ों के बारे में आज हम चर्चा करेंगे जो अचानक ही सोए समय आपको जगा देती हैं और आप ये समझ नहीं पाते हैं कि ये शुभ संकेत है या अशुभ संकेत है। आपके छत पर यदि छम छम की आवाज़ आ रही है या आपको किसी के आवाज़ लगाने की आवाज़ आ रही है, रात को 12-1 बजे के बीच आपको लग रहा है कि किसी ने मुझे आवाज़ दी और आप झटके से उठ जाते हैं, ठीक है? या आपका मेन गेट कोई खड़का रहा है, इन सब के पीछे क्या कारण है, क्या वजह है, उसी के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि मेरे द्वारा अपलोड की गई हर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे। आपके साथ ऐसा कई बार हुआ होगा कि अचानक कोई अजीबोगरीब आवाज़ आपको सुनाई देती है। अचानक से सुनाई देने वाली जो आवाज़ें होती हैं ज़्यादातर लोग अनसुना कर देते हैं और गौर ही नहीं करते हैं कि इसके पीछे का कारण क्या है, इसके पीछे की वजह क्या है। लेकिन यदि यही आवाज़ रात के सन्नाटे में आपको सुनाई देती है, उस समय सुनाई देती है जब आप सो रहे हैं, तो आप घबरा जाते हैं, है ना? और आवाज़ें अचानक सुनाई देती हैं और फिर अचानक बंद हो जाती हैं। इन चीज़ों से तो घबराहट होगी ही। कई लोग घबराकर अपने कमरे की लाइट ऑन करते हैं या अगर किसी को दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ सुनाई देती है तो वो दरवाज़ा खोलकर देखते हैं कोई है या नहीं है। और कई बार तो उनके घर में आवाज़ आई है मेन गेट खड़काने की या बेल बजने की आवाज़ आती है, लेकिन होता वहाँ कोई भी नहीं है। तो ये सब होने के पीछे कुछ कारण है, कुछ संकेत हैं, इनको समझना बहुत ज़रूरी है। अगर आप इनको नहीं समझते हैं तो हो सकता है कि कुछ समस्याएं आपके साथ खड़ी हो जाएं, है ना? तो सबसे पहले तो बात करते हैं उन आवाज़ों की जिनके बहुत ही अच्छे संकेत होते हैं। मान लीजिए कि आप पूजा पाठ कर रहे हैं और अचानक आपको बांसुरी की या घंटी की या ओम की आवाज़ सुनाई देती है, तो ये बहुत ही शुभ संकेत होता है। इसका अर्थ ये होता है कि आप जो भी पूजा पाठ कर रहे हैं उसमें आपको सफलता मिल रही है और देवता का आगमन उस समय हुआ है, इसीलिए घंटी और बांसुरी की आवाज़ गूंजने लगी है, ओम की आवाज़ गूंजने लगी है। तो ये बहुत ही अच्छा संकेत है। अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आपको अपनी पूजा पाठ को और भी बढ़ा देने की ज़रूरत है। कई बार ये होता है कि रात के समय आप जब सो रहे होते हैं तो आपको अचानक पायल की आवाज़ सुनाई देती है और आप कई बार तो ये सोचते हैं कि घर की ही कोई महिला, है ना, होगी जिसने पायल पहनी होगी, किचन में गई होगी पानी लेने के लिए, इसलिए आवाज़ आ रही है और हम उस चीज़ पर गौर नहीं करते हैं, है ना? और कई बार तो ये होता है कि ये भी एक अच्छा संकेत माना जाता है। हो सकता है कि माँ लक्ष्मी का आगमन आपके घर में हुआ हो और माँ लक्ष्मी के ही पायल की छनकने की आवाज़ आपको सुनाई दे रही है। लेकिन गौर करने वाली बात ये है कि माँ लक्ष्मी का जो आगमन होता है वो ब्रह्म मुहूर्त के समय होता है, जब वो भ्रमण करने के लिए निकलती हैं बैकुंठ से, ठीक है? तो ब्रह्म मुहूर्त के समय जब माँ लक्ष्मी बैकुंठ से भ्रमण करने के लिए निकलती हैं तब वो हर एक के घर में फेरा डालती हैं, ठीक है? और ब्रह्म मुहूर्त का समय जो होता है बहुत ही शुभ माना जाता है, देवी देवताओं का समय माना जाता है। अगर उस समय आपको ऐसी आवाज़ें सुनाई दे रही हैं तो आपको श्री सूक्त का पाठ करना चाहिए, लक्ष्मी चालीसा का पाठ करना चाहिए, ठीक है? इस प्रकार से आप माँ लक्ष्मी की ओर भी अधिक कृपा प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन इसके ऑपोजिट अगर आपको पायल के खनकने की आवाज़ 12 बजे से 1 बजे 2 बजे के बीच में सुनाई दे रही है तो ये बिल्कुल भी शुभ संकेत नहीं है। इसका अर्थ है कि कोई ना कोई नेगेटिव एनर्जी आपके घर में उस समय घूम रही होती है, क्योंकि ये जो समय होता है नेगेटिव ऊर्जाओं का समय होता है और नेगेटिव ऊर्जा इस समय जो होती है वो पूरी तरह से अनियंत्रित होती हैं और उस समय वो घूम रही होती हैं। इसलिए आपको अगर पायल की आवाज़ सुनाई दे रही है रात के समय तो आपको क्या करना चाहिए, रात को सोने से पहले आपको कपूर की 2 टिक्कियाँ जलाकर अपने पूरे घर में उसकी धुनी देनी चाहिए। ये बहुत ही शुभ होता है धुनी देना। इससे आपको कोई भी नेगेटिव एनर्जी रात के समय इस प्रकार से परेशान नहीं करेगी।
अगर आपका घर कहीं चौराहे पर है, या आपका घर शमशान के पास है, या आपका घर रेलवे स्टेशन के पास है, या आपका घर किसी ऐसी जगह पर है जहाँ कभी ना कभी कोई ना कोई एक्सीडेंट हो जाता है, तो ऐसी जगहों पर अगर रात को सोते समय, है ना, सोने के बाद 12-1 बजे, 2 बजे, 3 बजे तक अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई आवाज़ दे रहा है ना, तो आपको कभी भी उस आवाज़ के पीछे नहीं जाना चाहिए। उस आवाज़ को आपको इग्नोर कर देना चाहिए। हनुमान चालीसा का मन ही मन पाठ करना चाहिए, क्योंकि चौराहों के पास अक्सर लोग कोई ना कोई तंत्र क्रिया कर देते हैं, उतारा कर देते हैं, और किसी के शरीर पर कोई नकारात्मक शक्ति होती है, उसका उतारा कर कर चौराहे पर फेंक देते हैं। तो उससे क्या होता है, जो नकारात्मक ऊर्जा है वो शरीर ढूंढने के लिए आवाज़ लगाती है। तो अगर वो चीज़ आवाज़ लगाती है और आपका नाम भी वही है, और आप अगर उसके पीछे जाते हैं, आवाज़ के पीछे जाते हैं, मान लीजिए कि अगर किसी अतृप्त आत्मा ने आवाज़ लगाई है मीना कहकर, और आपका भी कुदरती नाम मीना है, तो आपको लगेगा कि आपको आवाज़ लगाई है, और आप अगर उस आवाज़ के पीछे जाते हैं, देखते हैं कि ये किसने आवाज़ लगाई है, तो इससे नकारात्मक शक्ति जो है वो आप पर प्रहार कर सकती है। इसलिए आपको कभी भी रात के समय अगर कोई भी आवाज़ सुनाई दे, कई बार ये भी होता है कि आपके बच्चे सो रहे हैं और आपके बेटे का नाम वो हो, या आपकी बेटी का नाम वो हो जो आपको सुनाई दे रहा है। पहली बात तो ये सोचना चाहिए कि रात को, इतनी रात को कोई आपको या आपके बच्चे को आवाज़ क्यों लगाएगा, है ना। हर बात में लॉजिक होना चाहिए। अगर आप ये सोचते हैं कि इस समय कौन आवाज़ लगाएगा, तो आप कभी भी उस आवाज़ के पीछे नहीं जाएंगे। अगर आप बिना सोचे समझे उस आवाज़ के पीछे जाते हैं, तो वो जो आत्मा है, वो जो नेगेटिव एनर्जी है, वो आप पर प्रहार कर सकती है। तो इससे आपको बचने के लिए यही करना है कि हनुमान चालीसा का पाठ करें, या आप हनुमान जंजीरा का भी पाठ कर सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा होता है। अगर हनुमान जंजीरा और हनुमान चालीसा पढ़ने के बाद भी आपको कोई भी इस प्रकार की नेगेटिव साइंस मिल रहे हैं, है ना, अगर नेगेटिव संकेत आपको मिल रहे हैं, तो आपको ज़रूर करके किसी अच्छे चौकी दरबार में दिखाने की आवश्यकता है। अगर आप किसी चौकी दरबार में नहीं दिखाना चाहते हैं, तो ऐसे में आपको अपने घर में भागवत गीता जी का पाठ जरूर करना चाहिए। भागवत गीता जी का पाठ पढ़ने से जो भी अतृप्त आत्माएं होती हैं उनकी मुक्ति हो जाती है, बिना किसी को तकलीफ पहुँचे। तो भागवत गीता पढ़ने से जब उस आत्मा की मुक्ति हो जाएगी, वो आत्मा तृप्त हो जाएगी, तो वो आपको भी आशीर्वाद देगी, क्योंकि आपने उसकी मुक्ति का एक जरिया आप बने हैं, आपने उसकी मुक्ति करवाई है, तो वो आपको भी आशीर्वाद देगी। तो ये था आज का टॉपिक। आशा करती हूँ कि आपको एक एक बात अच्छे से समझ आ गई होगी। तो बने रहिए आपके अपने इस चैनल के साथ। वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिए। जय माता दी। खुश रहिए, खुशहाल रहिए।